गाइस पहले तुम लोग इस भाई का वीडियो देखो। हाँ? साउंड इफेक्ट तो भाई बहुत ही अच्छा है, लेकिन ये भाई बोल रहा है यार कमेंट करो। भाई कमेंट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। सीधे जाओ क्रोम पे और सर्च करो माई स्ट्रीम। मैं तो भाई डर गया। अबे साले। सीधा क्रोम पे जाओ और सर्च करो माई स्ट्रीम। और तुम लोगों को जो भी साउंड इफेक्ट अच्छा लग रहा है बस इसे वन क्लिक में डाउनलोड कर लो। और भाई ऐसे ही बिना बकवास के वीडियो देखने के लिए ऐसा ही है टूल टिप्स के लिए मुझे फॉलो एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना।